तुमने एक ही दुकान से लगातार 3 बार चोरी की है, क्यों बताओ। मैंने तो एक ही दिन चोरी की, तो बाकी 2 दिन क्या किया। बाकी 2 दिन जो सूट चोरी की थी उसका कलर बीवी को पसंद नहीं आया तो वही बदलने गया था। दोस्तों, हमारी चोरी कैसी लगी प्लीज लाइक करिए, फॉलो करिए और हमें आगे बढ़ाइए। हाँ दोस्तों, जो भी वीडियो देख रहा है उस जगह लाइक किए, फॉलो किए ना जाए।